हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ऑन माय चैनल्स। मैं हूं दिलीप कुमार, आप देख रहे हैं डीके इलेक्ट्रॉनिक्स। हेलो फ्रेंड्स ये एलसीडी अभी मेरे पास आई है, 22 इंच की है, डबल सिंगल शीशे में। इसमें ऑडियो का मसला हो गया था, आवाज़ नहीं आ रहा था। तो इसमें जो मैंने चेक किया तो इसका स्पीकर वगैरह सारा ओके लगे पड़े हैं, इसके कंड वगैरह सारे सेट है। सिर्फ ऑडियो आईसी से मसला हो चुका है, ऑडियो आईसी ये ख़राब हो चुकी है। तो ऐसी मेरे पास नहीं है, तो इसकी जो ये आईसी आती है, शॉर्टकट आईसी इसको कहते हैं, शॉर्टकट आईसी, छोटी आईडियो आईसी 5 वोल्ट में चलती है। इनपुट 2 स्पीकर चला सकती है। तो इसको लगाने का तरीका आपको को साथ शेयर करता हूँ, कैसे कैसे ये लगेगी। तो बनी रही वीडियो के साथ। तो इसके जो कनेक्शन है वो आप देख लें। ये तार जो है ये इनपुट है, आईडियो इनपुट, और यहाँ से 5 वोल्ट आएंगे, 5 वोल्ट लगाने पड़ेंगे और ये स्पीकर के यहाँ हो जाएंगे। ठीक है, फिर इसके ये लगा लें, आप देखते हैं। फ्रेंड्स ये जो वायरिंग में लगा रहा हूँ उसमें एक स्पीकर की लगा रहा हूँ और एक स्पीकर से साथ इसमें जैक लग जाएगा। तो आप इसमें इसका तरीका देख सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका है इसमें। ये इनपुट बोर्ड है, किसी और बोर्ड से मैंने ये मदरबोर्ड होता है एलसीडी वाला, उसमें से निकाल कर इसमें लगा रहा हूँ। ये जैक आप देख रहे हैं, बिल्कुल ओरिजिनल तरीके से, कोई इसमें जुगाड़ नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं, बिल्कुल जेन्युइन वे है। ये दूसरे स्पीकर की वायरिंग में इसमें कनेक्शन कर रहा हूँ। ये दूसरा कनेक्शन हो गया इसमें। इस मॉडल सर्किट को, आईडियो सर्किट को लगाने का आसान तरीका, बहुत ही आसान तरीका। इसमें सिर्फ आपको वोल्ट वगैरह की जानकारी होनी चाहिए, नहीं है फिर भी आप इस वीडियो के ज़रिए जान सकते हैं। फ़िलहाल इसमें 2 आउटपुट जो आईडियो स्पीकर होते हैं उसकी वायरिंग हो चुकी है। अभी ये कनेक्शन में लगा रहा हूँ। ये आईडियो इनपुट है, आईडियो ये मॉडल, ये सर्किट है आईसी का। ये इनपुट करेगा मदरबोर्ड से लेकर यहाँ तक। तो इसके कनेक्शन आप देख लें। बाहर वाली जो तारें हैं, बीच वाली छोड़कर बाहर वाली तारें आर और एल। आर का मतलब है राइट और एल का मतलब है लेफ़्ट। तो लेफ़्ट राइट स्पीकर इसमें चलेंगे। तो इसके जो ऑडियो इनपुट करेंगे इसमें से। अभी जो मदरबोर्ड की जो आईसी है ओरिजिनल, उससे कनेक्शन हम लेंगे इसके ऑडियो के, जो मेन आईसी से होकर यहाँ तक आ रहे हैं। तो यहाँ से आसानी से आप ले सकते हैं, थोड़ा मोटे टाँके होते हैं। इसके अलावा यहाँ से आप लगा लें, आसान तरीका हो जाएगा आपको ऑडियो मिलने का। ये जो आईसी है इसका जो नंबर है वो है CD1517। ये इसकी जो फर्स्ट वाली लाइन है और आखिरी वाली लाइन जो ये सीधी लगी हुई है, इसकी फर्स्ट वाली और आखिरी वाली लाइन जो ऑडियो इनपुट होती है इसमें। तो दूसरे मॉडल लगाने का तरीका भी यहाँ से आप ऑडियो ले सकते हैं। फ़िलहाल फाइनली ये आखिरी वायरिंग इसमें रह गई है, जो है कनेक्शन की, पावर की। जो 5 वोल्ट इनपुट करेंगे, तो इनपुट कहाँ से कनेक्शन में लूँगा तो आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये तरीका आप देख लें। ये है इसकी जो चिप लगी पड़ी है, चिप जो 5 वोल्ट में चिप लगी होती है, इसमें चिमटी की तरह होती है, वहाँ से आप ले सकते हैं। या तो आप उसमें 5 वोल्ट जो चिप मक्खी हो वहाँ से ले सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ से इनपुट 5 वोल्ट ले रहा हूँ और यहाँ से अर्थ ले रहा हूँ।
तो ये देख लें, ये अर्थ हो गया और इसमें कंडे, ये फिर से आप वायरिंग इसकी चेक कर लें। अभी बिल्कुल ये रेडी हो चुका है। अभी मैं इसमें एल्फी लगा कर यहाँ पर कर देता हूँ फिक्स। तो ये हो गया अभी बिल्कुल जेन्युइन तरीके से ऑडियो आउटपुट। पहले जो इसकी आईसी थी वो ऑडियो कभी कभी आ रहा था, कभी कभी छोड़ रहा था, वो ख़राब हो गई थी। तो इसमें वजह से मैंने ये लगा दिया। वो आईसी अभी तक तो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो इसका जो बाईपास आता है वो ये है। तो शुक्रिया दोस्तों वीडियो देखने का, और अगर आप इस चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।